This is my very first vlog on YouTube. और आज की ब्लॉग में कोई डेस्टिनेशन डिसाइड है नहीं, सो मॉर्निंग राइड ऐसे ही मार रहे हैं, सोलो राइड। स्टेबिलिटी देख रहे हो मेरी बाइक की बहुत अच्छी है। ये NS और RS की बात ही अलग है, बिकॉज स्टेबिलिटी बहुत अच्छी प्यारी मिलती है। जितना वाइड टायर होगा उतनी ज़्यादा बाइक की में स्टेबिलिटी मिलेगी आपको। ये मेरा पल्सर RS 200 BS6 मॉडल है, जो नए वाले मॉडल में अभी लॉन्च हुआ है। उसमें BS7 मॉडल में जो टायर है वो थोड़ा से चौड़ा दिया गया है, सो आई थिंक वो ज़्यादा स्टेबल होगा इन कंपैरिजन ऑफ दिस। और बाइक का यही रूल होता है कि जितना ज़्यादा मोटा टायर होगा बाइक का, उतना ज़्यादा बाइक स्टेबल रहेगी, उतना ज़्यादा हैंडलिंग अच्छा होगा। और अगर आपको हैंडलिंग से दो टाइप की होती है, अगर आपको स्टेबल चलना है तो उसके लिए मोटा टायर लगता है, अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रीट में चलना है, बहुत ज़्यादा टर्निंग लेनी है, तो उसके लिए पतला टायर मैं प्रेफर करता हूँ, और यही सही होता है। सनराइज़ तो मुझे दिख नहीं रहा 2-3 दिनों से, शायद मैं वक्त से पहले आ जा रहा हूँ। बट ये व्यू और ये नज़ारा बहुत प्यारा लगता है मुझे। सुबह सुबह चलाता हूँ उठ कर यहीं पर। मिड RPM पे चलाने की बात ही कुछ और है, बहुत ही अच्छा फील होता है मिड RPM में। लाइक आप 5000-6000 RPM तक रहो और RPM को स्टेबल रखो, देन जो साउंड निकल कर आता है ना, बहुत ही प्यारा लगता है मुझे इस RS का। लाइक करना है राइड का मतलब ये नहीं होता है कि आप बहुत ज़्यादा तेज़ चला रहे हो, हमेशा बहुत ज़्यादा कट्स मार रहे हो। राइड का मतलब ये नहीं होता। राइड का मतलब ये होता है कि आप कितना स्टेबल चल रहे हो, कितना सेफ्टी के साथ चल रहे हो, और सामने वाले को परेशान नहीं कर रहे हो। ये सब राइडिंग का मतलब ये होता है मेरे हिसाब से। बाकी लोग पता नहीं क्या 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 करते हैं, लाइक तेज़ भगाते हैं, सामने से कट मार देते हैं, तो वो अनसेफ होता है बहुत। सो प्लीज़ ऐसा मत करना। राइड सेफ, बी सेफ। एक ग्लव्स थोड़ा सा मुझे फिटिंग आ नहीं रही है, मैंने अभी चेंज किया है इसे। जिस रोड पर कहीं पेट्रोल पंप नहीं है, अब यहाँ से आप थोड़ा राइड एंजॉय करो, मैं बोलना बंद करता हूँ। ओके, सो गाइस अब यहाँ से राइड एंजॉय करो, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा व्यू जो है
बहुत ही प्यारा आता है। गांव में आपको दो चीज़ें मिलेगी रोड पर, एक गड्ढे और दूसरा जानवर। सो दोनों आपकी बैंड बजा सकते हैं, तो सेफली राइड करो। बट ऐसे ऐसे मत जाओ कि नहीं नहीं मुझे मेरा कॉन्फिडेंस है, मैं निकाल लूँगा, उसे निकाल लूँगा। तुम्हारा कॉन्फिडेंस 10 दिन काम आएगा, 11वें दिन तुम पिल जाओगे। क्योंकि वो जानवर है भाई, वो आ जाता है, सामने आ ही जाएगा। उसे नहीं अकल कि गाड़ी कितनी तेज आ रही है और किधर को टर्न लेगी। और आप जब भी ओवरटेक करते हो ऐसे ट्रक के पास से ना, तो हमेशा अपनी स्पीड स्लो कर लिया करो। क्योंकि हमेशा ऐसा होता है कि ट्रक के आगे हमेशा एक गाड़ी होती है जो कि चल रही होती है, और वो कब ऐसे करके टर्न ले लेगा ना अंदर, तो समझ नहीं आएगा फिर। तो बेहतर यही होता है कि आप अपनी बाइक को स्लो कर लो, देन ओवरटेक। फटाफट से जाएंगे और एक चाय ब्रेक लेंगे। सुबह सुबह की चाय, वाह।
टाइम में मॉडिफिकेशन वीडियोस भी आएगी इस बाइक के ऊपर। लाइक पहले तो मैं इसे पूरा सोच रहा हूँ ब्लैक कलर का रैप करवा दूँ या ब्लैक पेंट करवा दूँ, क्योंकि मुझे ग्रे कलर थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। हालांकि ये टैंक जो है इसका वो ब्लैक कलर दिखता है, बट वो उतना ब्लैक है नहीं। सो मुझे इसको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा जो ब्लैक होता है तो डार्क ब्लैक वो कराना है मुझे। तो मैं सोच रहा हूँ उसके लिए पेंट करवा दूँ या फिर रैप करवा दूँ, जो मेरी दो ऑप्शन है, बट मुझे समझ नहीं आ रहा है क्या कर सकते हैं इसमें। जल्दी जल्दी चलो, चाय ब्रेक चाय ब्रेक। बट पहले मैं इसकी थोड़ी फ़ोटोज़ खींच लूँगा, थोड़ी अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ एंड वीडियोस क्लिप निकाल लेंगे, उसके बाद चाय ब्रेक लेंगे। डॉगीज डॉगेस। मॉर्निंग राइड पे ऐसे डॉगेस हमेशा मिलते रहेंगे, तो बी अवेयर। सनराइज हो गया, ब्यूटीफुल। टर्न ले लेता हूँ, बट यहाँ पे एक अंडर द ब्रिज आता है, वहाँ पे जो बाइक की साउंड नहीं आती है बहुत अच्छी आती है। सो मैं आपको चल के दिखाता हूँ, एक बार थ्रॉटल रैप करूँगा, देखते हैं कि ऑडियो कितनी रिकॉर्ड होती है कितनी नहीं रिकॉर्ड होती है। यहाँ पे तो पानी है ढेर सारा। सो थोड़ी सी आगे चलते हैं, उसके बाद वापस आएंगे। थोड़ा सा आगे ज़्यादा नहीं। यहाँ पर एक पेड़ है और जो मुझे दिख नहीं रहा, बहुत सुंदर पेड़ है। आजकल जो सनराइज़ है बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है। एक फ़ोन होल्डर यहाँ पे सोच रहा हूँ लगवा दूँ तो थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा। लाइक मुझे अगर फ्रंट की क्लिप लेनी हुई तो उससे ले सकता हूँ। हमेशा तो फ्रंट की क्लिप नहीं लेनी होती है, वरना माउंट लगाए तो। चलते थोड़ा सा पेट्रोल पंप पे पेट्रोल भराएंगे, फिर चाय पीने चलेंगे। देखो भीड़ है या नहीं है। भीड़ भीड़ तो है, तो इधर से ले लेते हैं। भीड़ तो बहुत है। आगे
तो सुबह सुबह की गरम गरम चाय मिल चुकी है, चलो पीते हैं इसे। फोर्टी 48 हो रहा है अभी, 1 घंटे 2 घंटा लगा मैं, 2 घंटे की राइड इज इनफ। चलो बैक टू होम। कोई आ तो नहीं रहा? ओके, बैक टू होम। चलो भैया, अगर अभी ये 12 बज रहे होते ना तो इतनी ही ट्रैफिक यार जान लेनी थी। ये यहाँ का फल मंडी है, देखो इतने सारे मैंगोज, बहुत सारे मैंगोज हैं। आरएस में ये तो खास बात है यार, थ्रॉटल हल्का सा थ्रॉटल तो उठाती है, फेंकती है गाड़ी। सच वाओ, सच लवली एंड रॉ मशीन। अंकल जी रुक जाओ, क्यों पानी फेंक रहे हो? चलो घर को चलो। चलो चलो चलो,